तो दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है हमारी जो बास मोटर होती है कपड़े धोने वाली, उसको अगर हम चलाते हैं तो गड़ड़ गड़ड़ की आवाज़ करती है और लोड नहीं उठाती है। तो ठीक है, उसमें क्या प्रॉब्लम है देखिए मैं दिखा देता हूँ। जैसे ही ये हमारी देखो घूम तो रही है और आवाज़ कर रही है काफ़ी, और इसको जैसे ही हम हाथ लगाएंगे देखिए की इतनी आवाज़ आएगी बहुत ज़्यादा। ठीक है, तो इस कंडीशन में हमारी वॉशिंग मशीन में क्या प्रॉब्लम होती है, वो प्रॉब्लम आप लोगों को फुल इन्फॉर्मेशन के साथ मिलेगी। ठीक है, आप कितना भी इसमें कपड़े डालो ये सिर्फ आवाज़ ही करेगी, बाकी चलेगी नहीं। अब बहुत मध्य-मध्य चलेगी और खाली हमारी वॉशिंग मशीन बिल्कुल ठीक चलेगी। ठीक है, ये सारी क्या प्रॉब्लम होती है देखिए, उसके लिए आप लोगों को क्या करना है, पीछे की साइड आना है और देखना है पीछे साइड हमारी जो पुली है वो लपक तो नहीं मार रही है। देखिए ऊपर-नीचे लपक मारेगी और हमारी बेल्ट भी उतरेगी। ठीक है, इस कंडीशन में आप लोगों को क्या करना है, प्लग को हटा लेना है। प्लग हटाने के बाद देखिए मैं बेल्ट इस पहले सबसे पहले क्या करना है, इस बेल्ट को मैं यहाँ से उतार लेता हूँ। ठीक है, इस हाथ वगैरह नहीं पीछे। अब आप लोगों को देखिए ये जो पुली है हमारी खटर-पटर कर रही है ऊपर की साइड को। इसमें दोस्तों क्या होता है, इस कंडीशन में हमारा जो गियर बॉक्स होता है उसके अंदर देखिए चूड़ियाँ होती हैं, यानी कि उसके अंदर गिलारियाँ चलती हैं। अगर वो हमारी गिलारियाँ कट जाती हैं, ठीक है, तो हमारा क्या होता है, जो वॉशिंग मशीन है ना हमारी, वो सिर्फ आवाज़ करती है और अंदर की जो गिलारियाँ होती हैं वो फ्री हो जाती हैं, घड़-घड़ करने की आवाज़ कर देती हैं चालू। ठीक है, तो इस कंडीशन में हमारा गियर बॉक्स खराब होता है। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर गियर बॉक्स ख़राब है इस वॉशिंग मशीन का। और अगर आपकी वॉशिंग मशीन भी खूब गड़ड़-गड़ड़ आवाज़ कर रही है इस प्रकार से, जिस प्रकार से मैंने आप लोगों को दिखाया है, ठीक है, तो आप डायरेक्टली क्या करेंगे, आपको कुछ नहीं करना है, अपना आप गियर बॉक्स चेंज कर दो। ठीक है, देखिए इसमें 95% हमारा गियर बॉक्स ही ख़राब होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं मानता हूँ आपने खूब अच्छी तरीके से समझ लिया होगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना।